सोशल साइट्स पर वायरल एक और तस्वीर जिसे देखकर यूपी के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव तड़प गए। पूरा मामला आप सुनेंगे तो आपका खून भी खौल उठेगा। लेकिन अखिलेश ने जो किया उसके बाद सोशल साइट्स पर उनकी तारीफ हो रही है। चलिए फिर आपसे जो है हम लोग धन्यवाद दीजिए। कृष्ण कुमार जी माफी चाहते हैं कि जो आहत हुई है उसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जो हम लोग कर सकते हैं हमने कोशिश किया है। एक बुजुर्ग के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगते ये हैं लखनऊ के डीएम और एसएसपी। और जिस शख्स से वो माफी मांग रहे हैं वो हैं 65 साल के कृष्ण कुमार, जो लखनऊ के जीपीओ चौराहे पर पिछले 35 सालों से टाइपिंग का काम करते आ रहे हैं। लेकिन एक बुजुर्ग से जिले के दो आला अफसरों के इस तरह माफी मांगने की वजह इन तस्वीरों में छिपी है। देखिए, ये वो तस्वीरें हैं जिसमें वर्दी के रौब में एक दारोगा बुजुर्ग कृष्ण कुमार के टाइपराइटर पर लात चला रहा है। दरअसल कृष्ण कुमार जीपीओ चौराहे के बाहर अपना टाइपराइटर लेकर बैठे थे, लेकिन दारोगा प्रदीप कुमार को उस जगह पर किसी का बैठना मंजूर नहीं था और इसलिए जैसे ही उसने एक शख्स को टाइपराइटर के साथ वहां बैठे देखा, वो पूरे रौब से उसके करीब आया। पुलिस वाले को आते देखकर डरे सहमे कृष्ण कुमार ने हाथ जोड़कर रहम की गुहार लगाई, लेकिन इस दारोगा ने उनके टाइपराइटर पर लात चला दी। 12 बजे कई टाइपराइटर मशीन लगाए हुए थे, तो दारोगा प्रदीप चौकी इंचार्ज है हजरतगंज चढ़ा के ये उधर से निकले और गाली देते हुए उन्होंने उठा के पहले टाइपराइटर पर लात मारी और उठा के टाइपराइटर सड़क पर फेंक दिया। कृष्ण कुमार के साथ पुलिस वाले की इस बदसलूकी और एक बेबस बुजुर्ग के टाइपराइटर के पुर्जे बटोरने वाली ये तस्वीरें जब सोशल मीडिया के जरिए मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के सामने आई तो उनका भी खून खौल उठा। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद डीएम, एसएसपी, दारोगा हरकत में आ गए। पहले तो दारोगा प्रदीप कुमार को सस्पेंड किया गया, फिर दोनों अफसर खुद बुजुर्ग के घर टाइपराइटर लेकर पहुंचे और दारोगा की बदसलूकी के लिए खुद माफी मांगी। चलिए फिर आपसे जो है हम लोग धन्यवाद दीजिए। कृष्ण कुमार जी माफी चाहते हैं कि जो आहत हुई है उसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जो हम लोग कर सकते हैं वो हमने कोशिश किया है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने खुद कहा था कि अभी जाके कृष्ण कुमार जी से मिल लीजिएगा, मिलकर उनको जो मदद हो सकता है दे दीजिएगा। ठीक है कृष्ण कुमार जी, पुलिस वालों ने जो भी गलती की है, मैं उनकी तरफ से माफी, उनको दंड तो दिया ही मैंने और दंड दूंगा। अहम बात यह है कि मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के फरमान पर दोनों अफसर बुजुर्ग कृष्ण कुमार के लिए 2 टाइपराइटर लेकर पहुंचे थे, एक हिंदी का, दूसरा इंग्लिश का। लेकिन बुजुर्ग ने इंग्लिश वाला टाइपराइटर लेने से मना कर दिया। उन्होंने एक ही टाइपराइटर लिया, कहा वो सिर्फ हिंदी टाइपिंग का ही काम करते हैं। उन्होंने बहुत आश्वासन दिया कि आप परेशान न होइए, टाइपराइटर दे गए हैं कि आप टाइपराइटर लगाइएगा, कोई परेशानी हमको फोन कर दीजिएगा। वही टाइपराइटर देगा, दूसरा देगा? नहीं, दूसरा देगा हमको। वो तो टूटा हुआ वही पड़ा हुआ है। बहरहाल सीएम अखिलेश ने अधिकारियों को सख्त लहजे में ये निर्देश भी दिया है कि किसी भी कीमत पर लोगों के साथ ऐसी बदसलूकी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शिव प्रताप सिंह, लखनऊ, इंडिया न्यूज।